वेलकम टू चैनल नॉलेज ऑफ फार्मेसी। तो आज हम ट्राईपैरोलिडीन हाइड्रोक्लोराइड एंड कोडीन फास्फेट कफ सिरप का रिव्यू करते हैं। तो सबसे पहले इसके ब्रांड नेम की बात करते हैं। तो ब्रांड नेम में कोरेक्स टी आप देख ही रहे हैं, और दूसरा है टैसेक्स न्यू, ये फाइजर का है, ये एवॉर्ड का है। तो ये दोनों मार्केट में आपको अवेलेबल हो जाएंगी। ये सेम चीज़ है, आप चाहें तो कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कोरेक्स टी जो कि खांसी सिरप कॉम्बिनेशन, इसमें दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, ट्राईपैरोलिडीन हाइड्रोक्लोराइड एंड कोडीन फास्फेट का दोनों का कॉम्बिनेशन है। कॉम्बिनेशन वाली ये दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। और ये एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, बंद नाक, छींक, आँखों से पानी आना और कंजक्शन और स्टिफनेस के इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। तो टू द ट्रीट ए ड्राई कफ इट इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ ट्राईपैरोलिडीन प्लस कोडीन, दोनों का कॉम्बिनेशन है। और एडिशनली कोरेक्स टी, तो दोनों का कॉम्बिनेशन में कोरेक्स टी बन रहा है। और ये सिरप इज ए आल्सो यूज ट्रीट एलर्जिक सिम्टम सच एज स्नीजिंग, हाई फीवर, रनी नोज, थ्रोट इरिटेशन एंड वाटरी आई। तो इसमें ये उपयोग में लाया जाता है। और बात करें मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, तो ब्लॉकिंग द नर्व सिग्नल्स, ये क्या करेगा, नर्व के सिग्नल को ब्लॉक करता है। सेंट फ्रॉम द ब्रेन, जो कि नर्व सेल जो सेंट सिग्नल जो है ब्रेन को सेंट करते हैं, सेंट द ब्रेन मसल्स। और ट्राईपैरोलिडीन इज एंटी हिस्टामिनिक ड्रग, एंटी एलर्जिक ड्रग। It work by blocking the action of the histamine substance responsible for triggering allergic reaction। मतलब दो दवाओं का ये कॉम्बिनेशन या मिश्रण जो है, ट्राईपैरोलिडीन हाइड्रोक्लोराइड और कोडीन फास्फेट, दोनों दवाओं का ये मिश्रण है। और ये सूखी खांसी को राहत दिलाता है। इसमें ये सूखी खांसी को राहत दिलाता है, यानी एंटी एलर्जिक, एंटी टिश्यू फॉर ड्राई कफ, तो ये राहत दिलाता है। और ये जो है कोडीन फास्फेट एक कफ सप्रेसेंट है, और ये मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी को दबाता है, यानी खांसी को दबाता है। और ट्राईपैरोलिडीन ये जो है एक एंटी एलर्जिक है, और ये केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन की कार्रवाई को ब्लॉक करता है, जो एलर्जी के कारण होने वाली खांसी को ट्रिगर करता है, और इस तरीके से अपना एक्शन शो करता है, यानी कार्य करता है। अब साइड इफेक्ट की बात करें, क्योंकि अब साइड इफेक्ट की बात करते हैं, तो इसमें ड्राउजीनेस हो सकता है, ब्लड विजन हो सकता है, यानी धुंध दिख सकता है, लॉस ऑफ एपेटाइट, यानी भूख की कमी का एहसास हो सकता है जो पेशेंट इसको ले रहा है। और उसका मूड चेंज हो सकता है। और टायर्डनेस, थकान का अनुभव हो सकता है। और वीकनेस, यानी कमजोरी महसूस हो सकती है। नोजिया एंड वोमिटिंग, मितली और उल्टी आ सकती है। और इंक्रीज हार्ट बीट बढ़ सकती है। हेडेक, यानी सिर दर्द का एहसास हो सकता है। तो ये तो सारे इसके जो है साइड इफ़ेक्ट की बात हुई। अब डोजेस की बात करते हैं। तो इसको सबसे पहले 12 साल से कम उम्र वाले बच्चों को नहीं देना है और नहीं लेना है। और ये डॉक्टर के पर्चे पे मिलने वाली दवा है। और एडल्ट के लिए 5 ml 4 टाइम इस पे जो है डोज रिक्वायर्ड है। बट आप 10 ml 2 टाइम ले सकते हैं, जो कि आपको नींद ना आने देगा। और कुछ इसके प्रिकॉशन की बात करते हैं। अगर आपको प्रेगनेंसी है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ब्रेस्ट फीडिंग, अगर कोई महिला जो है गर्भवती है या
दूध पिला रही बच्चे को, तो डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लेना चाहिए। या लीवर एंड किडनी की डिजीज है, बीमारी है, तो डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। अल्कोहल कंजप्शन करने वाले इसको जो है ना लें, और बिना डॉक्टर के पर्चे की ये दवा नहीं लेनी चाहिए। इस दवा की लत लग सकती है, यानी आदत लग सकती है। अधिक दिनों तक ना लें, ज़्यादा समय तक ना लें, और बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल ही ना लें, क्योंकि जो है ये 200 मिलीलीटर शराब के बराबर का नशा होता है, और मुंह से दुर्गंध भी नहीं आती है। इस कारण इसको नशेड़ी भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो है इसके बारे में बात हुई। अब ओके, थैंक्स। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।